हेलो गाइस, वेलकम टू इंग्लिश कैरियर पॉइंट। आज की क्लास में हम आई की साउंड अर्थात प्रोनाउंसिएशन अर्थात उच्चारण सीखने जा रहे हैं। इससे पहले ए ई की साउंड हम सीख चुके हैं। जिन्होंने डे 1, डे 2 और डे 3 की वीडियो नहीं देखी है वह प्लेलिस्ट में जाकर वीडियो जरूर देखें। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आई के उच्चारण को हम कुछ रूल्स की सहायता से सीखेंगे गाइस। हम सीखेंगे कि आई अलग अलग वर्ड्स में कैसे साउंड करता है या कैसा उच्चारण देता है। आज का यह टॉपिक इंग्लिश सीखने की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है। इसकी सहायता से इंग्लिश लिखना, पढ़ना और वह सबसे महत्वपूर्ण बोलना सीख पाएंगे। गाइस, आपको आई बहुत सारे वर्ड्स में देखने को मिल जाता है। जो लोग थोड़ा भी पढ़ना जानते हैं तो वे यही सोचते होंगे कि ये क्या हो रहा है। आई का उच्चारण कहीं कुछ तो कहीं कुछ होता है। वे कंफ्यूज हो जाते हैं, लेकिन कहते हैं कि प्रैक्टिस और हार्ड वर्क का कोई विकल्प नहीं होता है। तो आइए आप लोग मेरे साथ टॉपिक को अच्छे से समझें। तो गाइज, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक बात कहना चाहती हूँ। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है तो मुझे लगता है कि उन्होंने बेल आइकन का बटन नहीं दबा रखा है, जिससे हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप पर नहीं पहुँच पा रहे हैं। तो प्लीज़ गाइज, आप बेल आइकन को दबाइए और ऑल पर क्लिक कर दीजिए, जिससे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप पर पहुंचे। गाइज, आई के उच्चारण के नियमों को आप ध्यान से समझना। इनकी साउंड किस तरह से निकलती है, तो इनके नियम किस तरह से होते हैं देखिए। ई, आई, आई, ई, ये इनके साउंड हैं। तो ये किस तरह से निकलेंगी ध्यान से समझिए। देखिए गाइस, आई की साउंड का रूल फर्स्ट, आई, ई। देखिए, आई का उच्चारण कहाँ ई बोलेंगे? जब दो व्यंजनों के बीच आई हो तो उसे ई पढ़ेंगे या बोलेंगे। ध्यान से समझना कि आई का उच्चारण कहाँ ई बोलेंगे। जब दो व्यंजनों के बीच आई हो तो उसे ई पढ़ेंगे या बोलेंगे। देखिए गाइस, वर्ड को ध्यान से समझना। जिस तरह से मैं बोल रही हूँ आप उसी तरह से बोलते चलिए। PIN, पिन। तो इसमें आई की साउंड ई है, छोटी ई। BIG, बिग। SHIP, शेप। TRICK, ट्रिक। KILL, किल। SHRINK, श्रिंक। CITY, सिटी। MILL, मील। HILL, हिल। BIT, बिट। DIM, डिम। FILL, फी। तो गाइज, इसमें आई की जो साउंड है वो छोटी ई आई है। अब देखिए, दो व्यंजनों के बीच आई है तो उसे ई पढ़ेंगे। तो गाइज, अब आपको समझ में आ गया ना, आई की साउंड यहाँ पर ई बोलेगी, छोटी ई बोलेगी जब दो व्यंजनों के बीच आई हो। दो से अधिक भी हो सकते हैं मगर आई बीच में होगा। अब देखिए, जैसे पी है, आई, एन, ये आपका व्यंजन है। व्यंजन मीन्स कॉन्सोनेंट, और यहाँ पे एन आपका व्यंजन है, उसके बीच में आई आ रहा है तो इसकी साउंड छोटी ई बोलेगी। इतना समझ में आया गाइस? ध्यान से समझना। ये जो आपके वर्ड हैं इन्हें आप बोलें, बोलने से आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पर छोटी ई की साउंड आ रही है। हर प्रोनाउंसिएशन आपको तरीके से समझ में आनी चाहिए। नेक्स्ट रूल देखिए। अब देखिए, आई, आई। अब देखिए, आई अर्थात आई का उच्चारण किस शब्द में आई बोलेंगे?
जब जिस वर्ड में आई के बाद व्यंजन हो तथा व्यंजन के बाद ई हो तब वहां आई का उच्चारण आई होता है तथा ई को साइलेंट कर देते हैं। कैसे, ध्यान से समझना। KITE काइट, PILE पाइल, WIFE वाइफ, LINE लाइन, PIPE पाइप, FINE फाइन, LIME लाइम काइट। तो इसमें ई जो है वो साइलेंट है, तो इसमें आई की आवाज आ रही है। काइट, पाइल, वाइफ, लाइन, पाइप, फाइन, लाइम। आ रही है ना साउंड? तो आप इन वर्ड को जब बोलोगे ना तो आपको पता चल जाएगा कि साउंड किस तरह से आती है। ये रूल समझ में आया आपको? इसी का दूसरा रूल देखिए। अब देखिए, जब किसी वर्ड में आई के बाद एनडी या एलडी से वर्ड खत्म होता है तो वहां भी आई का उच्चारण आई होता है। किस तरह से? काइंड, हाइंड, बाइंड, ब्लाइंड, माइल्ड, चाइल्ड। ठीक है ना? तो यहां पे साउंड आ रही है आई की, काइंड। आ गई साउंड? हाइंड, बाइंड, ब्लाइंड, माइल्ड, चाइल्ड। आप इस तरह से बोलिए। बोलने से आपको प्रैक्टिस होती रहेगी और आपको वर्ड खुद समझ में आ जाएंगे कि कहां पर किसकी साउंड आती है। इतना समझ में आया गाइस? ध्यान से समझना, बोर मत होना, बस आप चीजों को समझ लीजिए क्योंकि ये बेसिक चीज आपकी चल रही है। ये बेसिक चीज अगर आपकी अच्छे से समझ में आ जाएगी तो कहीं भी आपको वोकैबुलरी में कहीं भी दिक्कत नहीं आएगी। इसका नेक्स्ट रूल देखिए। अब देखिए, आई का उच्चारण कब कहां ए बोलेंगे? जब जिस वर्ड में आई आर से पहले व बाद में कोई कॉन्सोनेंट मतलब व्यंजन दिया हो तो वहां आई का उच्चारण ए होगा और वहां आई आर को अर बोलेंगे। किस तरह से? ध्यान से समझना। बर्थ, फर्म, फर्स्ट, डर्ट, बर्ड, गर्ल, गर्ड। आवाज आ रही है ना? साउंड आ रही है ना? बर्थ, फर्म, फर्स्ट, डर्ट, बर्ड, गर्ल, गर्ड। यहां पर आई आर की साउंड अर होगी। इतना समझ में आया गाइस आपको? नेक्स्ट रूल देखिए। अब कहां पर आई की साउंड आए? देखिए, यदि कोई वर्ड आई आर के बाद ई से खत्म हो और आई से पहले कोई कॉन्सोनेंट हो तो उस कॉन्सोनेंट में आ की मात्रा लगाकर आई को आय पढ़ते हैं या बोलते हैं तथा आर को रै पढ़ते हैं या बोलते हैं तथा ई की साउंड नहीं करते, ई को साइलेंट कर देते हैं। किस तरह से? देखिए, FIRE फायर, फायर, आ की साउंड आ रही है ना? आ यर, तो फायर। इसमें ई की साउंड साइलेंट कर दी गई है। ठीक है? एडमायर, ADMIRE, एडमायर, SIR सर, HIRE हायर, DIRECT डायरेक्ट। यहाँ पे RE होगा, ये हटाइए। WIRE वायर, TIRE
टायर, DIRE, डायर। साउंड आ रही है ना? तो बस ध्यान रखना, फायर, एडमायर, सर, हायर, डायरेक्ट, वायर, टायर, डायर। इस तरह से आप बोलने की प्रैक्टिस करें। जैसे जैसे आपके सामने वर्ड आएंगे ना, तो आपको खुद ही समझ में आता जाएगा। अब देखिए इसका नेक्स्ट रूल देखिए, जहां पर EI या IE हो तो उसकी जो साउंड होती है वो बड़ी ई होती है। किस तरह से? जब जिस वर्ड में IE या EI दिया हो तो उनका उच्चारण या उनकी साउंड बड़ी ई होती है। ध्यान से समझिए, देखिए RECEIVE, रिसीव, DECEIVE, डिसीव, SIEVE, सीव, SIEGE, सीज, TIE, टाई, SHIELD, सील्ड, DIET, डाइट, FIELD, फील्ड, GRIEVE, ग्रीव, FRIEND, फ्रेंड, LIE, लाई। अगर आपको वर्ड बोलने में दिक्कत आती है, जिस तरह से मैंने बोला है आप उसी तरह से बोलिए। अगर आपको वर्ड में बोलने में दिक्कत आती है कि देखिए आपके सामने ये वर्ड लिखा हुआ है और आपके सामने ये नहीं लिखा हुआ है, अब आप इसको कैसे करेंगे? देखिए RECEIVE, रिसीव। तो आप पहले वर्ड को थोड़ा सा तोड़ मरोड़ लो, फिर उसको एक साथ जोड़ दो, तो अपने आप ही वर्ड आपको बोलने शुरू हो जाएंगे। ठीक है ना? मगर प्रैक्टिस करनी है, डेली प्रैक्टिस। डेली प्रैक्टिस अगर आप नहीं करेंगे तो आपको बोलना नहीं आएगा। डेली आप वर्ड उठा लीजिए। अगर आपके 5 वर्ड भी डेली तैयार हो रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है। आपको डेली वर्ड तैयार करने हैं, तभी आपको आगे कन्वर्सेशन में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। नेक्स्ट देखिए, आई से शुरू होने वाले वर्ड्स में आई का उच्चारण छोटा ई होगा। आई का जो साउंड है ई बहुत जल्दी बोलेंगे। किस तरह से? देखिए INK, इंक, INDIA, इंडिया, IRRIGATE, इरिग्रेट, IRRESPONSIBLE, irresponsible, IRREGULAR, irregular। तो ई जो है वो बहुत तेज बोलेगा। तो गाइज इतना समझ में आया? आई होप इतना आपको समझ में आ गया होगा। इससे पहली वाली वीडियो आपने देखी है ई साउंड की, और उससे पहली वाली वीडियो थी ए साउंड की। आपके वोवल्स कितने हैं? 5, AEIO। हमने 3 साउंड सीख ली हैं वोवल्स की। अब नेक्स्ट वीडियो में हम ओ की साउंड सीखेंगे और फिर उससे नेक्स्ट वीडियो में हम यू की साउंड सीखेंगे। इतनी साउंड सीखने के बाद ये हमारी हो जाती है वोवल्स की साउंड। इसके अलावा भी साउंड हैं, वो भी हम आपको समझाएंगे। आप इन वर्ड पर डेली प्रैक्टिस करें। आपको नोट्स बनाने हैं, एक रजिस्टर ले लीजिए। आपने डे 1 में क्या सीखा है, डे 2 में आपने क्या चीज़ सीखी है, डे 3 में आपने क्या सीखा है, डे 4 में आप क्या सीख रहे हैं। तो इस तरह से एक सीरीज चलती जाएगी, आप कंफ्यूज नहीं होंगे। तो इससे आपको पता चल जाएगा कि आप जो बेसिक इंग्लिश सीख रहे हैं, जो बोलना सीख रहे हैं, उनको प्रॉब्लम नहीं आएगी। कुछ गाइज इस तरह के भी हैं जिनको आती है बोलनी मगर वो बोल नहीं पाते हैं, तो उनके लिए भी है, वो भी ध्यान से समझें। ठीक है गाइज, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो लाइक जरूर करके जाइए, कमेंट जरूर करिए। अच्छी लगी है तो बता दीजिए कि भाई हाँ वीडियो अच्छी लगी है। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और ऑल पर बटन जरूर दबाइए। ऑल पर बटन आप नहीं दबाते हैं तभी आप पर नोटिफिकेशन वीडियो का नहीं पहुंच रहा है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।